अगर आप भी परेशान हैं जिद्दी खांसी से तो ये उपाय सुन लीजिए। 6 कली लहसुन की लेकर उनको कुचलकर आपको शहद के साथ लेना है, उससे आपकी जिद्दी खांसी बहुत जल्दी चली जाती है। और दूसरा उपाय आप ये भी कर सकते हैं कि काली मिर्च के 4 से 5 दाने ले, उनको पीस ले, पाउडर बना ले और उनको भी आप शहद के साथ ले सकते हैं। और तीसरा, अदरक को कद्दूकस करके 1 गिलास पानी में उबाल लीजिए और फिर ठंडा होने दें और उसके बाद उसका सेवन करें। आपकी जिद्दी खांसी बहुत जल्दी चली जाए।